हेलो एवरीवन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल सिविल सर्विस एजुकेशन, जहां आपको यूपीएससी एंड अदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 4 अप्रैल 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोट भी दिया गया है, जब जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, 5 security men killed in Sukma encounter. 5 security personnel were killed and more than 12 injured in an encounter with Maoists in Sukma district of Chhattisgarh on Saturday. सैटरडे को छत्तीसगढ़ के सुकमा डिस्ट्रिक्ट में माओसिस्ट और सिक्योरिटी पर्सनल्स के बीच में एक एनकाउंटर छिड़ गई और वो एनकाउंटर में 5 सिक्योरिटी पर्सनल्स की मौत हुई है और 12 को इंजर्ड हुई है। 2 of the dead were from the Central Reserve Police Force CRPF. At least 3 छत्तीसगढ़ पुलिस पर्सनल आर मिसिंग। सो 5 में से 2 पुलिस पर्सनल की जो मौत हुई है वो सीआरपीएफ की पुलिस थे और बाकी के 3 छत्तीसगढ़ पुलिस अभी भी मिसिंग है। नेक्स्ट, इंडिया रिपोर्ट्स 92,994 new cases, 514 deaths. India reported 92,994 new COVID-19 cases, 514 deaths and 60,059 recoveries on Saturday. So Saturday को देखा गया कि इंडिया में 92,994 ऑलमोस्ट 93,000 न्यू केसेस हुआ है कोविड-19 का। उनमें से 514 का डेथ हुआ है और 60,000 का रिकवरीज भी देखा गया है। The data was sourced from covid19india.org, an independent aggregator of COVID-19 figures. तो ये डेटा जो है ये covid19india.org से लिया हुआ है। Maharashtra, Karnataka, Delhi, Tamil Nadu, Uttar Pradesh, Punjab and Madhya Pradesh have witnessed a steep rise in cases, with more than 80% of the new cases on Saturday reported from these 7 states. So ये 7 states में से 80% से भी ज्यादा केसेस दिखाई दिए हैं। Next, freeze on COVID registration for healthcare and frontline workers. No fresh registration for COVID-19 vaccination in categories of healthcare and frontline workers will be allowed with immediate effect, a senior health ministry official said on Saturday. So, senior health ministry official ने कहा कि नया रजिस्ट्रेशन हेल्थ केयर वर्कर और फ्रंटलाइन वर्कर का कोविड वैक्सीन के लिए रजिस्टर नहीं किया जाएगा। सो नए जो रजिस्ट्रेशन है वो रजिस्ट्रेशन नहीं लिए जाएंगे। क्यों? The order further states that there has been 24% increase in healthcare workers database in past few days. The cumulative number of COVID-19 vaccine doses administered has crossed 7.44 crore on Saturday, said the health ministry. तो ये कहा जा रहा है कि बहुत लोग खुद को हेल्थ केयर वर्कर या फ्रंटलाइन वर्कर्स कह के वैक्सीनेशन में रजिस्टर कर रहे हैं। असल में वो हेल्थ केयर वर्कर और फ्रंटलाइन वर्कर्स नहीं है। सिर्फ वैक्सीनेशन के लिए वो लोग ये कह रहे हैं कि वो लोग हेल्थ केयर वर्कर है और फ्रंटलाइन वर्कर है। सो इसके वजह से फ्रेश रजिस्ट्रेशंस कोविड-19 वैक्सीनेशन के लिए नहीं किया जा रहा है और हेल्थ मिनिस्ट्री ऑफिशियल ने ये कह दिया है कि नया रजिस्ट्रेशन नहीं किया जाएगा, क्योंकि लास्ट कुछ दिनों में देखा गया है कि 24% इंक्रीज हुआ है हेल्थ केयर वर्कर और हेल्थ केयर वर्कर्स डेटाबेस में, जो कि बहुत ही अननोन तरीके से इंक्रीज हुआ है। तो इस वजह से नया फ्रेश रजिस्ट्रेशन बंद कर दिया गया है फिलहाल। नेक्स्ट, नो ट्रेड विद इंडिया नाउ. Prime Minister Imran Khan decided that Pakistan cannot go ahead with any trade with India under the current circumstances after holding consultations with key members of his cabinet on importing cotton and sugar, a media report said on Saturday. So Imran Khan ने कहा कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो ट्रेड होने वाली थी वो नहीं किया जाएगा। सो पहले चेंबर ऑफ कॉमर्स की तरफ से ये कहा गया था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि पाकिस्तान इंपोर्ट करने के लिए तैयार है इंडिया से कॉटन एंड शुगर, लेकिन उसके दूसरे दिन ही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान इंडिया के साथ कोई ट्रेड नहीं कर सकती जब तक कश्मीर इश्यूज को लेके वो लोग कोई फैसला नहीं सुनाते, कश्मीर में जो आर्टिकल 370 उसको लेके कोई फैसला नहीं सुनाते, तब तक हम लोग इंडिया के साथ ट्रेड नहीं करेंगे। सो इन रिप्लाई इंडिया ने कहा कि जब तक पाकिस्तान टेररिस्ट ग्रुप्स जो उनके वहां पे बसे हुए हैं, वहां पे रहते हैं, उनको खत्म करने के लिए इंडिया का हेल्प नहीं करते, इंडिया का मदद नहीं करते, तब तक इंडिया भी उनके साथ कोई भी ट्रेड नहीं करने वाली। सो ये एक तरफ से ट्रेड वॉर हो चुका है दोनों के बीच में, दोनों का खुद का मांग है और अगर ये दोनों अग्री करते हैं तो फिर ट्रेड हो सकता है, नहीं तो ये इम्पॉसिबल है
एक दूसरे के बीच में दोस्ती या ट्रेड करने के लिए। नेक्स्ट, बूस्ट टेस्टिंग, वैक्सीनेट दोज एज 18 to 45। Industry industry body FICCI has urged the government to revamp up COVID-19 testing across states and open up vaccination for the age group 18 to 45 years. So industry body FICCI जो है, Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, उनका ये कहना है कि हर एक स्टेट्स को कोविड-19 टेस्टिंग्स को और भी ज्यादा रैंप अप करना पड़ेगा, स्पीड करना पड़ेगा और ज्यादा से ज्यादा टेस्टिंग करना पड़ेगा। 18 to 45 ईयर्स के बीच में जो लोग हैं उनको वैक्सीनेट करना पड़ेगा, while assuring it of the complete support of the industry in fighting the pandemic। और वो कह रहे कि उनके तरफ से फुल सपोर्ट मिलेगा ये पैंडेमिक से लड़ने के लिए, फुल सपोर्ट वो देने को तैयार है। सिर्फ उनका ये कहना है कि गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि आप लोग टेस्टिंग बढ़ाते जाइए और 18 to 45 ईयर्स के बीच में जो है लोग उनको वैक्सीनेट करते रहिए। The states may be advised to utilize the facilities in the private sector to maximum to achieve the desired testing capacity। तो ये कहा जा रहा है कि स्टेट्स को ये कहा जा रहा है कि एडवाइस किया गया है कि आप लोग अपना फैसिलिटीज, जो प्राइवेट सेक्टर का फैसिलिटीज है, उसको यूटिलाइज कीजिए, तब जाके आपका जो डिजायर्ड टेस्टिंग कैपेसिटी है वो मैक्सिमम में जाएगा, वो फुलफिल हो पाएगा। अगर आप प्राइवेट सेक्टर को यूज नहीं करेंगे तो आपका वैक्सीनेशन जहां पे है वहीं रहेगा, इंक्रीज नहीं होगा। तो इंक्रीज करना है तो प्राइवेट सेक्टर के पास जाना पड़ेगा। तो ये FICCI की तरफ से कहा गया है। तो FICCI का फुल फॉर्म क्या है? फेडरेशन ऑफ इंडियन चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। नेक्स्ट, आफ्टर अ राइज, फॉरेक्स रिजर्व्स declined to $579.2 billion. The country's foreign exchange reserves declined by $2.986 billion to reach $579.285 billion in the week ended March 26th. RBI data showed on Friday. तो RBI का डेटा से ये देखा जा रहा है कि जो इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स है, जो फॉरेक्स का रिजर्व्स है, वो 2.986 बिलियन डॉलर से डिक्लाइन हो चुका है, जिसका टारगेट है रीच करने का $579.285 बिलियन, वो $2.96 कम हो चुका है। In the previous week, ended March 19, the forex kitty had increased by 233 million to $582.271 billion. It had touched the record high of $590.185 billion in the week ended in January. जनवरी में $590 बिलियन तक रिकॉर्ड हाई पहुंचा था। फिर मार्च 19 में देखा गया था $582 बिलियन में किया है, और मार्च 26 में देखा गया कि $2 बिलियन घट के $579 बिलियन हुआ है। नेक्स्ट, म्यांमार जनता hunts its critics as protesters defy crackdown, 5 killed. Myanmar security forces opened fire on pro-democracy protest on Saturday, killing at least 5 people, a protester and media said, as the military reinforced its bid to end dissent with arrest warrants for online critics and internet blogs. So, इंटरनेट में और ऑनलाइन बहुत सारे क्रिटिक्स देखे जा रहे हैं। बहुत सारे क्रिटिक्स म्यांमार में रह के न्यूज दे रही है कि यहाँ पे ऐसा ऐसा हो रहा है, मिलिट्री जनता ऐसा कर रही है। तो म्यांमार के सिक्योरिटी फोर्स ने कहा कि अब हम लोग जो ऑनलाइन क्रिटिक्स बन रहे हैं, जो इंटरनेट में ब्लॉग्स दे रहे हैं, उनको अरेस्ट वारंट दिया गया है और उनको अरेस्ट किया जाएगा। और जो प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्ट हो रही थी सैटरडे को, उसमें ओपन फायर किया गया और उसमें 5 लोगों की मौत हो गई। डिस्पाइट द किलिंग of more than 550 people by the security forces since February 1st coup, protesters are coming out every day, often in smaller groups in smaller towns, to voice opposition to reimposition of military rule. So 550 लोगों की मौत हो चुकी है, बट फिर भी लोग सड़कों पे उतर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं और मिलिट्री रूल को हटाने के दावा कर रहे हैं। इसमें और भी लोग की जान जा रही है, और कितनी जाएगी ये नहीं पता, लेकिन और भी लोग को मारा जाएगा। सो ये प्रोटेस्ट कब एंड होगी, मिलिट्री रूल कब खत्म होगा या खत्म होगा भी नहीं, ये वक्त ही बताएगा। नेक्स्ट, विद swarms of ships, Beijing tightens grip on South China Sea. The Chinese ship settles in like unwanted guests who wouldn't leave. As the days passed, more appeared. They were simply fishing boats, China said, though they did not appear to be fishing. Dozens even lashed themselves together in neat rows, seeking shelter, it was claimed, from storms that never came.
सो बीजिंग साउथ चाइना सी में अपना ग्रिप को टाइट किया जा रहा है। फिलीपींस की वाटर्स में देखा गया है कि बहुत सारे चाइनीज शिप्स जो है वो आके वहां पे खड़े हैं। चाइना ने कहा कि वो फिशिंग बोट है, लेकिन कोई भी फिशिंग नहीं दिखाई दे रहा था, वहां पे कोई फिशिंग ही नहीं हो रहा था। तो फिर वो बोट वहां पे क्या कर रही है? और बहुत सारे जो बोट है वो अपने आप को लैश करके वहां खड़े हैं, एंकर फिर के वहां खड़े हैं। सो ये फिलीपींस ने कहा कि ये यहाँ पे क्यों है, किस लिए? उन्होंने कहा कि आप लोग यहाँ से हट जाओ, लेकिन चाइनीज चाइनीज लोग उनकी बात नहीं सुन रहे हैं। वो लोग पता नहीं क्यों बट वहां पे सब शिप्स को जमा के वो खड़े हुए हैं। एंड नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज। एंड 4 अप्रैल का इंपॉर्टेंट डे है, इंटरनेशनल डे फॉर माइन अवेयरनेस एंड असिस्टेंस इन माइन एक्शन। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेज कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है, योर हार्डेस्ट टाइम्स ऑफन लीड टू द ग्रेटेस्ट मोमेंट ऑफ योर लाइफ, कीप गोइंग, टफ सिचुएशंस बिल्ड स्ट्रॉन्ग पीपल इन द एंड। सो हम जब कुछ भी काम करते हैं या कुछ पढ़ाई करते हैं या कोई गोल की तरफ बढ़ते हैं, तो कभी कभी लगता है कि वो हमारे लिए बहुत मुश्किल होगा, लेकिन वही मुश्किल हमें एक दिन इंसान बनाती है, हमारी लाइफ को सक्सेसफुल बनाती है। तो वो बनने के लिए या वो काम करने के लिए जो मेहनत करनी पड़ती है, जो हार्डेस्ट टाइम होता है, वही हमें अपने लाइफ की सबसे अच्छे मोमेंट की तरफ बढ़ाती है, आगे बढ़ने को कहती है। सो आगे बढ़ते रहो। जितने भी टफ सिचुएशंस आती है, उन सब टफ सिचुएशंस को हम लोग फेस करेंगे, भागेंगे नहीं, फेस करेंगे। अगर फेस करेंगे तो एट द एंड हम लोग स्ट्रांग बनेंगे। अगर फेस नहीं करेंगे तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि वो कितनी ज्यादा हार्डेस्ट मोमेंट है। अगर हार्डेस्ट मोमेंट को हम लोग फेस नहीं करेंगे तो ये हम लोग हमेशा दबाव में रहेंगे कि आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, हमें पता नहीं होगा। हर चीज हमारे लिए न्यू होगी और हार्डेस्ट होगी। सो हमें हार्ड टाइम्स को फेस करना है, फेस करके अचीव करना है और स्ट्रांग बनना है, तब जाके हमारी लाइफ जो है, फ्यूचर जो है वो अच्छी बनेगी। सो बी मोटिवेटेड, ऑलवेज ऑलवेज बी मोटिवेटेड, तब जाके आप सक्सेसफुल बनोगे, सक्सेस को हासिल कर पाओगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।